मेरे हिसाब से तो मसला हो गया है। जो मसला था वो हो गया सारा हल। तो अब देखते हैं जिस दिन चलेगा आपको लाइव डेमो उड़ाएंगे। और ये वो हो रहा है फिलहाल तो यहाँ टंकी भी बांधा हुआ साथ में। दोस्तों क्या हाल है? ठीक है, उम्मीद करता हूँ ठीक होंगे। आज मैं चारा लेने आया था। मैंने कहा एक वीडियो बन जाए, आला सब लोगों के लिए वीडियो बन जाए। वीडियो बनाते हैं, चलते हैं अपने खेत की तरफ। तो ये हमारा खेत है, देख सकते हैं आप। ये देखिए हमारे खेत है। तो फिलहाल तो ना मैं कल आया था और ना ही मैं परसों आया था। चल झूठा। तो भाई जान आए थे, उन्होंने तो ये इस क्यारे से ले लिया था चारा जानवरों के लिए। तो चलते हैं आगे की तरफ, यहाँ से हमने आज चारा लेना है। तो ये देखिए कमांड भी साथ साथ ही अपने जानवरों को चार रहे हैं। तो मेरे चैनल को इतने अच्छे सब्सक्राइब नहीं आ रहे, तो अगर सब मुझे सब्सक्राइब चाहिए। 4 बार बोल रहे हैं, पढ़ने निकले वाले छात्रों को राजनीति से दूर रहना चाहिए, हैं? तब पढ़ाई लिखाई में ध्यान लगाओ, आइए वाइए। ये देखिए फिलहाल ये जगह वो जहाँ से हमने चारा लेना है, देख सकते हैं। तो भाई जान बुला रहे हैं, उसकी तरफ चलते हैं और आपको वो जगह भी दिखा देते हैं जहाँ टूलों से पानी लगाया था। फिलहाल तो अपने मैं खेत के पन्ने पर हूँ। तो चलते हैं भाई जान की तरफ, भाई जान बुला रहे हैं। वहां से हमारा खेत शुरू होता है, वो आपको सड़क का आखिरी सिरा नजर आ रहा होगा। वो देखिए आखिरी सिरा, और यहाँ तक तो आपको ये भी दिखा देते हैं। ये हमने थोड़ा सा तो हम लगाया हुआ है चार के क्यारे। देख सकते हैं आप। ये एक क्यारा ये है, एक ये है और एक आ गया थोड़ा, एक ये है और एक वो आगे वाला है, एक वो है। तो इधर तो हमने ये आपके सामने मेथी है और ये पालक है। क्या बोला तूने? नहीं पहले क्या बोला? चल देख सकते हैं आप। फिर एक बार डेमो करा देता हूँ आपको। वहाँ से शुरू हो रहा है, यहाँ से और यहाँ तक है। ये आपको पालक नजर आ रही होगी। फिलहाल तो कुछ कम ही पालक हो गई है, तो मेथी माशाल्लाह लगी कुदरत से सही हो गई है। चलते हैं भाई जान की तरफ, भाई जान बुला रहे थे। ये वो कहाना का जिसके वो स्टूबल से पानी लगाया था, ये वही कहाना का है। ये देख सकते हैं आप, जगह थोड़ी थोड़ी गीली गीली है। चलते हैं उस खेत के अंदर ही है, जगह गीली है, अपने पन्ने के ऊपर चलते हैं और उस ट्यूबवेल का जिक्र फिर आज वीडियो में करा देते हैं। इस ट्यूबवेल से इसको पानी लगाया था। चलते हैं खेत की तरफ, भाई जान की तरफ। ये वो चारा जो पिछली वीडियो मैंने आपको जिक्र कराया था, वो आखिर पे आपको नजर आ रहा होगा। वहाँ पानी दिखाया था आपको वीडियो में, तो पानी लगाया हुआ है और पैप का आखिरी शेयर भी बताया था आपको।
चलते हैं भाईजान की तरफ। ये वो बंदा आ गया है भाईजान की, जिस तरह भाईजान की तरफ जा रहे हैं। अरे कहना क्या चाहते? देख सकते हैं आप लाइव, ये वो बंदा है। भाईजान फिलहाल तो बन्ने पर आ गए हैं। ये वो बनना है। हर दिन भी आपको वीडियो में नजर आया होगा पराली का बस्सा, तो मैंने कहा आज दिखा देते हैं। ये यार, ये वो पराली का बस्सा। तो चलते हैं भाईजान की तरफ, देखते हैं भाईजान को क्या मसला है। फिलहाल तो ये वो हो रहा है, तो मैंने सबसे पहले वीडियो में बताया था आपको। हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल। मेरे हिसाब से तो मसला हो गया है, जो मसला था वो हो गया सारा हद। तो अब देखते हैं जिस दिन चलेगा आपको लाइव टाइम में उड़ाएंगे। और ये वो हो रहा है फिलहाल तो यहाँ टंके भी बांधा हुआ साथ में, समझ रहे हो में। ये वो हो रहा है जिससे उस दिन पानी लगाया था। दोस्तों भाईजान की खेत में आ गए हम। देख सकते हैं भाईजान ने भी इधर थोम लगाया हुआ है। ये भाईजान ने थोम लगाया हुआ, थोम के पास ही स्टाला है। फिलहाल तो भाईजान ने ये स्टाला काटा है, ये देख सकते हैं वीडियो में, वहाँ तक गए हैं। तो पूछ के बताते हैं भाईजान को न्यू कैरे को हाथ लगाना ये नहीं भाईजान कह रहा है हमें कैरे को हाथ लगाना है, न्यू कैरे को हाथ लगाना है। तो जब लगाते हैं आपको मिलते हैं फिर। हाँ जी दोस्तों, देरी के बाद मिलने हैं। भाईजान ने देख सकते हैं आप न्यू कैरे को हाथ लगा लिया। थोड़ा सूरज आपको अच्छी तरह नजर नहीं आ रहा होगा। तो देखें भाईजान ने जो इधर का चारा था वो मुकम्मल ये है। भाई मजा आया। चलते हैं अपने खेत की तरफ बने हैं। तो ये वही पराली का पत्ता जो मैंने वीडियो में बताया है। मैं क्या करूं, फिर जॉब छोड़ दूं? चलते हैं अपने खेत की तरफ। ये देखें वही खेत है जो उस ट्यूबवेल से पानी लगाया था। वो आखिर तक आपको दीवार नजर आ रही होगी, मैं जूम करके बता देता हूँ। ये देखिए वो वहाँ तक है, और आगे ये भी स्टाला भी है। बढ़ते हैं स्टाले की तरफ, वो स्टाला है। अब खेत की तरफ चलते हैं, तो आगे हमारा खेत आ रहा है। तो मेरे पिछली वीडियो है उस पर भी लाइक और शेयर सब्सक्राइब नहीं आए हुए हैं। तो आप भाइयों से अपील है, मेरे वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। जाकर आप पीछे में चैनल में देख सकते हैं 3 वीडियो को। A few moments later. दोस्तों मैं चारा काट कर फारग हो गया हूँ। तो आप चारा इतना काटा है, तो मैं अपनी खेत में गया था, लेकिन भाई जा कह रहे थे मेरे खेत में का चारा काट लो। तो फिर मैंने भाई जान के खेत में चारा काट लिया। तो देखता हूँ यहाँ से शुरू किया था हमने और वहाँ तक गए हैं, वो आगे तक।